बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अहमद फराज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज जानवर पीक के पंजाब। तो माशाल्लाह प्योर इंपोर्टेड चीज़ है माशाल्लाह। आर्डर क्वालिटी चेक कर लें माशाल्लाह। आर्डर देखें क्या खूब बनी है। सेकंड टाइमर है माशाल्लाह से और फीमेल दी है माशाल्लाह, बछड़ी दी है। जैनमन सिंगों से मोनी है माशाल्लाह। हाइट देखें और माशाल्लाह बॉडी स्ट्रक्चर चेक कर लें माशाल्लाह, कोई कमी नहीं है इस बच्ची में माशाल्लाह। 6 दांत है, सेकंड टाइम में डिलीवर हुई है माशाल्लाह। लोकेशन लिया फतेहपुर। खूबसूरत चीज़ है, किसी किस्म की कोई कमी नहीं है माशाल्लाह। प्योर इंपोर्टेड सिमन था और बछड़ी चेक करें माशाल्लाह से। और इंशाल्लाह 35-40 लीटर वाली ये हिफर है माशाल्लाह, खूबसूरत लाजवाब। लोकेशन मैंने आप दोस्तों को बता दी है माशाल्लाह। खूबसूरत जानवर है और पैसे भी खूबसूरत हैं। और स्क्रीन पे आपको इसका फ़ाइनल रेट नज़र आ रहा होगा, तो आप फ़ाइनल रेट देख के रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है जी। फ़ाइनल रेट है जी इसका 7,30,000 रुपये। 7,30,000 रुपये फ़ाइनल रेट है इसका। लिया फतेहपुर लोकेशन है माशाल्लाह। खूबसूरत एनिमल है। वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा और माशाल्लाह का कमेंट भी लाजमी कीजिएगा।